नमस्कार दोस्तों, मैं महिमा पाटेकर जन हेल्थ शक्ति सोसाइटी की तरफ से आज हमारे छत्तीसगढ़ का स्थापना दिवस है और आज ही के दिन हम वृद्धा आश्रम आए हुए हैं। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि अभी भी काफी सारे परिवार शिक्षित होते हुए भी हमारे माँ बाप, हमारे बुजुर्ग लोग आज भी वृद्धा आश्रम में हैं। मैं निवेदन करूंगी कि इनको किसी तरह का कोई भी कमी ना हो, इनके पास इनको वही प्यार मिले जो ये डिजर्व करते हैं, जो इनके हकदार हैं। तो जर्जर जनशक्ति सोसाइटी हमेशा इनके बीच रहेगी, इनकी सेवा में रहेगी, इनको वो हर सारी चीज़ें पूरी करेगी जो ये घर पे अपना उम्मीद रखते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जैसे हर समस्याओं और हर सुविधाओं का ध्यान रखें और धीरे धीरे ये अनाथ आश्रय एक दिन खाली हो जाए, सब अपने घर में रहे। और मैं उन सभी बच्चों से निवेदन करती हूँ, कृपया करके अपने पेरेंट्स की सेवा करें, उन्हें इस तरह से वृद्धाश्रम ना भेजें। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ देव सेवा समिति को, जिन्होंने इन जैसे लोगों को, इनके साथ साथ आप देख सकते हैं कि कुछ बच्चे भी हैं यहाँ पे जो इन लोगों ने रखे हुए हैं और इनकी सहायता कर रहे हैं। ये वृद्धाओं की सेवाओं के साथ बालिकाओं का भी सेवा, बच्चों की भी सेवा करते हैं। तो मैं ऐसी सेवा समिति को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बोलती हूँ और इन्हीं तरह से इनके साथ मिल करके हम आगे काम करते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि इनको आने वाले समय में कोई भी समस्या ना हो। आप हमारे जेजेएस को सपोर्ट करते रहिए, हम इसी तरह से जनता को सपोर्ट करते रहेंगे, उनके दुख दर्द में हमेशा उनके साथ रहेंगे। थैंक यू सो मच।